भाई चटोरो, कैसे हो? तो आज सुबह सुबह मैं फोन में रील देख रही थी कि मैंने देखा ये दही टोस्ट बहुत वायरल हो रहा है। मैंने सोचा मैं भी बनाती हूँ, मेरा नाश्ता भी हो जाएगा और मेरी वीडियो भी शूट हो जाएगी। अब ये तो वही काम हो गया ना, एक तीर दो निशाने। तो करना क्या है, सबसे पहले मैंने दही ली, दही में हल्दी मिर्ची नमक और बेसन डालकर फेंट लिया, फिर घी और सरसों का तड़का लगाया, फिर ब्रेड को दही में डिप करके अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया, फिर धनिया पत्ती और प्याज से गार्निश कर लिया। अब देखने में तो काफी अच्छे लग रहे हैं। अब मैंने अपने दही टोस्ट बनाकर ही रखे कि हमारी पड़ोस वाली आंटी आई और बोली क्या बना रही है आज नाश्ते में जो बाहर तक खुशबू फैल रही है। मैंने कहा दही टोस्ट। वो बोली मुझे भी तो दिखा। मैं लेकर आई, वो तो मेरे हाथ में से छीन कर फुर हो गई। अब ये तो वही बात हो गई ना, हाथ तो आया पर मुंह को ना लगा।